मेरी बच्ची, मेरी जान, मेरी फूकी। जब तू आई थी इस दुनिया में तो जैसे मेरी अधूरी जिंदगी को एक मकसद मिल गया था। लेकिन आज जब तेरी यादों की राख उठाता हूं तो खुद से ही सवाल करता हूं कि कहाँ चूक गया मैं। क्या कसूर था उस नन्ही सी जान का जिसने इस बेरहम दुनिया में आंखें खोली तो सबसे पहले मेरा चेहरा देखा था। तुझे रोटियों की भूख नहीं थी, तुझे ममता की गोद चाहिए थी, एक गर्म सी छांव जिसमें तू चैन से सो पाती। पर तू तो उस वक्त बस 7 साल की थी। बोलना तक ठीक से नहीं आता था, किसी को पुकारना आता भी तो तेरे गले में अटक जाती थीं आवाजें। तू चुपचाप अपनी भूख, अपनी तकलीफ, अपने आंसू सब निगल जाती थी। तू बस देखती थी उस बंद दरवाजे की तरफ जहां से कभी मैं तुझे लेने आता था। पर वो दरवाजा बंद रहा, वो दरवाजा कभी नहीं खुला। और तू इंतजार करती रही अकेली सहमी सी। तू मेरी जान, अब सोचता हूं तो लगता है कि मेरी एक गलती ने तुझसे सब कुछ छीन लिया। मैंने तुझे उस वक्त संभालना था जब तेरे चेहरे पर पहला आंसू गिरा था, जब तेरी आंखों में डर आया था, जब तू दुनिया की सच्चाई से पहली बार टकराई थी। तुझे सबसे खूबसूरत तोहफा कहा था मैंने, अपनी खुशियों की वजह माना था। पर जब वक्त आया तो मैं ही तुझसे दूर हो गया। अब तू होती तो पूछती, मम्मा तू मेरी क्यों नहीं बनी? पापा तूने क्यों किसी और को चुना? माहिरा के लिए गीतांजलि से शादी करना क्या वाकई जरूरी था? क्या आदि के जैसे हालात हमें भी तबाह करने वाले थे? क्यों हम दोनों की छोटी सी दुनिया इस कदर उजड़ गई? क्यों अधूरी रह गई हमारी कहानी? अब कुछ भी शुरू करना तो दूर, उसे सोचने की भी हिम्मत नहीं बची मेरी जान। इन अधूरी कहानियों का अंत बहुत तकलीफ देता है। अब जब अपनी हथेली पर लकीरों को देखता हूं तो लगता है कि शायद किस्मत ने हम दोनों को मिलवाने के बाद अलग करने का फैसला पहले ही लिख दिया था। और अब जब मैं खुद से नजरें चुराता हूं तो तू सामने खड़ी मिलती है, कभी अपने छोटे हाथों में गुड़िया थामे तो कभी अपनी खाली थाली लिए। मैं जानता हूं कि तुझे भूख लगती थी लेकिन तू बोल नहीं पाती थी। मैं जानता हूं कि तुझे डर लगता था लेकिन तुझे समझ नहीं आता था कि किससे कहूं। मैं जानता हूं तू मुझे ढूंढती थी लेकिन तुझे कोई रास्ता नहीं दिखता था। और अब जब मैं हर दिन उस गली से गुजरता हूं जहां तुझे आखिरी बार देखा था तो मेरी रूह कांप जाती है। उस दिन बारिश हो रही थी और तू भीग रही थी, मैं खड़ा देख रहा था और तुझे उठाने की हिम्मत नहीं हुई। बस इसीलिए आज जब तू नहीं है तो खुद को हर पल सजा देता हूं। तू रो जिंदगी भर रो, ये लफ्ज अब मेरे लिए हैं, तू नहीं। मैं रोता हूं, तू नहीं। मैं तड़पता हूं मेरी बच्ची। मैं जानता हूं अब सब कुछ खत्म हो गया है लेकिन फिर भी एक आस बाकी है, एक उम्मीद जो हर रोज मेरी आंखों को नींद से दूर रखती है। क्या पता शायद कहीं किसी कोने में तू अब भी मेरी राह देख रही हो। क्या पता कोई चमत्कार हो जाए और तू वापस आ जाए। मैं जानता हूं ये बेवकूफी है, पर जो प्यार तेरे लिए है वो किसी तर्क, किसी सोच, किसी दलील से परे है। लोग कहते हैं वक्त सब कुछ ठीक कर देता है, पर वक्त ने मुझे सिर्फ और सिर्फ तन्हा किया है। वक्त ने तुझसे मेरा रिश्ता छीन लिया, वक्त ने मेरी ममता को दफन कर दिया, वक्त ने तुझे मुझसे दूर किया और मुझे मुझसे पराया कर दिया। आज जब मैं खुद को आईने में देखता हूं तो अपनी आंखों में बस शर्म और पछतावा देखता हूं। मुझे हर रात तेरा चेहरा दिखता है जो कह रहा होता है कि पापा तुमने क्यों मुझे छोड़ दिया? मम्मा क्यों मेरी मम्मा नहीं बनी? वो गीतांजलि मुझसे बेहतर थी क्या? क्या माहिरा को मां देने के चक्कर में तुमने अपनी असली बेटी को अनाथ बना दिया? आज मैं सब कुछ छोड़ देना चाहता हूं, ये दुनिया, ये रिश्ते, ये नाम, ये पहचान, सब कुछ। क्योंकि अगर तू नहीं तो मेरा होना भी बेकार है। मेरी जान, अब तो सिर्फ एक ही सवाल रह गया है, क्या कभी तू मुझे माफ करेगी? क्या कभी तू मेरी आंखों के आंसू देख पाएगी? क्या कभी मेरी छाती से लगकर वो सब कह पाएगी जो सालों से तेरे मन में दफन है? शायद नहीं, शायद ये कहानी हमेशा अधूरी रहेगी। शायद अब सिर्फ तुझसे माफी मांगना बाकी है। मेरी बच्ची, माफ कर दे अपने उस पापा को जिसने तुझे इस हालत में अकेला छोड़ दिया। तुझे रोटी नहीं चाहिए थी, तुझे प्यार चाहिए था, तुझे खिलौने नहीं चाहिए थे, तुझे मेरा साथ चाहिए था, तुझे स्कूल नहीं चाहिए था, तुझे मेरी उंगली चाहिए थी, पर मैं कहीं नहीं था। जब तू टूटी थी, जब तू गिरी थी, जब तू डरी थी, मैं कहीं नहीं था। और अब मैं हर रोज खुद को उसी पल में जीता हूं, उसी गलती में सड़ता हूं मैं। अब रोता हूं, तू नहीं। मैं हर दिन मरता हूं, तू नहीं। ये सजा तुझे नहीं, मुझे मिली है मेरी जान। अब जब ये कहानी खत्म हो रही है तो मैं चाहता हूं कि तू जहां भी हो खुश रहो, महफूज रहो, और अगर हो सके तो एक बार मुझे माफ कर देना, क्योंकि मैं जानता हूं कि मैं अब भी उस सजा के काबिल हूं जो तू बिना कहे दे गई।